नाक बड़ी है लेकिन काम की है। प्रोबोस्किस बंदर की ये बड़ी लटकती हुई नाक मजाक नहीं है, ये इसकी लव लाइफ का हथियार है। नर बंदर अपनी इस लंबी नाक से तेज आवाजें निकालते हैं ताकि मादाएं उनकी ओर आकर्षित हों। और हाँ, ये जनाब तैराकी में भी उस्ताद हैं, ज्यादातर बंदरों से कहीं बेहतर। जंगल का रोमियो और नदी का माइकल फेल्प्स सब एक ही शरीर में। हर ऑफिस में भी एक ऐसा बंदर जरूर होता है जो हर मामले में अपनी नाक घुसेड़ देता है।